जब मैं छोटा था तब दादू ने बताया कि जीएफ का मतलब तो ग्रैंड फादर होता है। थोड़ा बड़ा हुआ, 4 दोस्त मिले तो दोस्तों ने बताया कि जीएफ का मतलब तो गोल्ड फ्लैग होता है। थोड़ा और बड़ा हुआ, मुझे एक लड़की से प्यार हो गया। फिर उस लड़की ने बताया कि बुद्धू, जीएफ का मतलब तो गर्लफ्रेंड होता है। और आज जब उसने मेरा काट दिया तब जिंदगी ने मुझे बताया कि जीएफ का मतलब सिर्फ गलत फहमी होता है।